मौसम बदलने के साथ ही सबको सर्दी खांसी हो ही जाती है। मैं आज स्पेशली छोटे बच्चों की बात कर रही हूँ जिन्हें बार बार सर्दी खांसी हो जाती है। तो इसके लिए हम डॉक्टर के पास तो जाते हैं, बट क्या आपको पता है एलोपैथिक दवाइयों का अधिक सेवन करने से भी बच्चों के शरीर पे बुरा असर पड़ता है। इसलिए आज मैं आपके लिए ऐसा नेचुरल और इफेक्टिव रेमेडी लाई हूँ जो ईजी भी है फॉलो करना और बहुत इफेक्टिव है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हम एक तवा ले लेंगे, गैस को ऑन कर दिया है लो फ्लेम पर। अब मैं यहाँ अजवाइन ले रही हूँ। अजवाइन में एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो न सिर्फ छाती में जमे कफ से छुटकारा दिलाता है बल्कि सर्दी और साइनस में भी आराम देता है। छोटे बच्चों के लिए नुस्खा बहुत ही इफेक्टिव है। तो आप देख सकते हैं अजवाइन का कलर अभी यहाँ कैसा है। हमें इसे अच्छी तरह से रोस्ट करना है जब तक कि इसकी स्मेल ना आने लगे और इसका कलर चेंज ना हो जाए। तो इसे आप 1-2 मिनट तक रोस्ट करेंगे तो इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और आपको स्मेल भी आने लगेगी। अजवाइन सर्दी जुकाम, बहती नाक और ठंड से निजात पाने की एक अचूक दवा है। ये हमारे किचन में ऑलमोस्ट अवेलेबल होता ही है। तो इसे अच्छी तरह से ड्राई रोस्ट कर लेंगे। देखिए इसका कलर भी चेंज हो चुका है फ्रेंड्स, और इसमें से मुझे स्मेल भी आने लगी है। जब ये ऐसे कलर का हो जाए, धुआं भी उठने लगे, तो आपको क्या करना है, बस अभी इसको आपको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेना है। गैस को ऑफ कर लेते हैं और प्लेट में तुरंत ट्रांसफ़र कर लेते हैं। देखिए मैंने प्लेट में ट्रांसफ़र कर दिया है और जब ये गर्म है तभी हमें इसमें डालना है कपूर। हाँ फ्रेंड्स, कपूर जो हम पूजा में यूज़ करते हैं। तो इसे इस तरह से फिंगर से आप तोड़ लीजिए और ये प्रोसेस आपको जब गर्म है अजवाइन तभी ही आपको करना है। तो इस तरह से आप 7 से 8 कपूर ले लीजिए, कैम्फर ले लीजिए और इसे तोड़ लीजिए और इसे अच्छी तरह से अब आप मिक्स कर लीजिए। तो कपूर के बेनिफिट्स ये है कि वो एयर को प्यूरिफाई करता है, जो बैक्टीरिया होते हैं आसपास उसे ख़त्म करता है और सांस लेने में आसानी होती है। वो आपकी श्वास नली को भी ठीक करता है, जो भी गड़गड़ाहट होती है छाती में उसे ये दूर करेगा। तो इस तरह से आप पोटली बांध दीजिए। तो पोटली बांधने के बाद आपको क्या करना है कि बच्चों को इसे पहना देना है और छाती के पास ही रखना है कपड़ों के अंदर। तो इससे क्या होगा, ये पोटली में से जो स्मेल आएगी अजवाइन और कपूर की, उससे उसका नाक खुला रहेगा, जो बलगम होगा वो छूटने लगेगा। और जो छोटे बच्चे हैं एक साल के अंदर वाले, तो उनके लिए बड़ी पोटली बनाइए। इस तरह से वो सोए हैं तो उसके पास ये पोटली रख दीजिए। उसकी स्मेल से उन्हें बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। ये इतना आसान रेमेडी है, ना ही कुछ खिलाना है ना ही कुछ करना है। इसे जस्ट आपको बना के उनके आसपास रखना है। वो जहाँ पे भी है आप उनको रख दीजिए और इसको आप चेंज कर दीजिए 5 दिन के बाद। जब इसका स्मेल कम हो जाए तो आप फिर इसे चेंज कर लीजिए। तो था ना ये बहुत ही इफेक्टिव और इजी रेमेडी, ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड्स। ये बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी है एंड ट्राइड एंड टेस्टेड है। और मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताएं अगर आपने ये मेरी रेमेडी ट्राई की है। तो लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए मेरे ब्यूटी एंड ब्रेन्स चैनल को। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।